तो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बेस ट्यूब को रिपेयर करने वाले हैं। जिसके अंदर प्रॉब्लम आई थी कि जो इसकी मैग्नेट है वो यहाँ से जो आउट हो गई थी, ये नट जो है ये खुल गए थे और उसके बाद जो मैग्नेट है वो आउट हो गई थी। तो हमने इसी कोन और स्पाइडर को वापस से उतार कर और इस स्क्रूज को फिर से कसा है। उसके बाद हम इसको एलपी से ग्लू गन से भी यहाँ से डाटेंगे। ठीक है, तो आपको दिखा दूँ कि यहाँ से इसको खोला गया है। ठीक है, तो आगे की प्रोसेस में हम आपको दिखाऊंगा कि हम इसको किस तरीके से फिट और फिन करते हैं। तो अब हम जो जो मैग्नेट वाले जो बोल्ट हैं उनके ऊपर हम ये जो फेविक्विक है ये डालने वाले हैं, जिससे क्या है कि ये नट वापस से खुलेंगे नहीं और मैग्नेट जो है वो हमारी आउट नहीं होगी। पहले बात क्या था कि जो नट है ये ज़्यादा बेस के कारण वाइब्रेशन से ओपन हो गए थे और उसके बाद मैग्नेट जो आउट हो गई थी। तो हमने इसके अंदर फिर से नटों को कस के और अब हम इसके अंदर फिर से एल्फी डाल दे रहे हैं, जिसकी वजह से फिर से हमें कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी और जो नट है वो वापस से लूज नहीं होंगे। अब हम जो स्पाइडर और जो कौन चिपका हुआ था उसके नीचे जो इस फ्रेम पे जो ग्लू लगी होती है, अब हम उसको पेचकस या फिर किसी भी कटर की मदद से उसको उतार रहे हैं, जिसकी वजह से हम जब हम फिर से चिपकाएं तो अच्छे से चिपक जाए और कोन में कोई चिपकने में दिक्कत नहीं हो। अब हम जो अपना फेवी बॉन्ड आता है उसको हम इसके ऊपर इंस्टॉल करेंगे, लगाएंगे और उसके बाद हम जो ये अपना स्पाइडर और जो कौन है कॉइल इन सभी को हम इसके ऊपर फिर से चिपका देंगे। तो पहले हम जो स्पाइडर हमारा चिपकता है उस फ्रेम पे हम आप देख सकते हैं जो अपना फेवी बॉन्ड है उसको थोड़ा थोड़ा लगा रहे हैं, ज़्यादा भी नहीं, बिल्कुल नॉर्मल लगा रहे हैं। और उसके बाद जो अपना ऊपर वाला जो कौन चिपेगा बड़े वाला पर्दा, उसके बाद हम इसके ऊपर लगाएंगे। इसके ऊपर लगाने के बाद वो हम अपने इस स्पाइडर को चिपका देंगे। ग्लू लगाने के बाद हम अब जो इसका स्पाइडर और जो कॉइल्स हैं उसको हम इसके अंदर फिर से चिपकाने वाले हैं। आपको इस तरीके से बिल्कुल आराम से धीरे से इसके अंदर आपको डाल देना है और डालने के बाद आपको थोड़ा सा ऊपर से इस जो अपना जो कोन है इसको थोड़ा घुमा देना, जिसकी वजह से जो ग्लू है वो चारों ओर इसके चिपक जाए। आप देख सकते हैं जो हम इस तरीके से घुमा रहे हैं, इस तरीके से आपको घुमा देना है जिससे चारों ओर ग्लू लग जाए। आपको थोड़ा थोड़ा घुमाना है। घुमाने के बाद इन कनेक्टर्स को आपको ध्यान रखना है कि जो अपने जो सोल्डरिंग वाले जो टाँके होते हैं उनकी तरफ आपको इनको रखना है। तो इतना करने के बाद आपको सिंपली इसको 1 या 1.5 घंटे के लिए सूखने के लिए छोड़ देना है और इसके किनारों को थोड़ा थोड़ा आप उंगली से जब साइड से इनको दबा दें, जिससे अच्छे से ये चिपक जाए और ग्लू से ये बिल्कुल लग जाए। अब इस तरीके से इनको धीरे धीरे पेचकसिया के अपनी उंगली की वजह से इसको दबा सकते हैं, जिससे जो इसके अंदर हमने जो पेस्ट लगाई है वो अच्छे से पकड़ कर ले। तो दोस्तों, हमने इसका जो स्पाइडर वगैरह कॉयल वगैरह सभी हैं वो सभी को हमने ग्लू गन से चिपका दिया है इस फेविक बॉन्ड से। ठीक है, तो अच्छे से चिपकाने के बाद इसकी मैग्नेट को भी हमने चिपका दिया और इसके बाद हम इसको 1 से 1.5 घंटे के लिए सूखने के लिए रख देते हैं और उसके बाद इसके अंदर सेट करके देखते हैं कि कैसा बजता है या फिर नहीं। पहले होता था क्या था कि जो इसके अंदर से आवाज़ है वो इसके अंदर की जो आवाज़ है वो अच्छी नहीं आती थी और जैसे फटी फटी आवाज़ आती थी, तो इसलिए जो इसकी मैग्नेट थी वो आउट हो चुकी और इसकी कॉयल भी बाहर आ चुकी थी। तो इसलिए हमने इसको फिर से चिपका के और अच्छे से आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से इसको फिर से वैसा ही कर दिया। तो इसके बाद हम इसको फिट करके देखेंगे और देखेंगे कि कैसी साउंड आती है। तो अगर आपको भी वेस्ट ट्यूब रिपेयर करना है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप हमें वीडियो के अंदर नीचे कमेंट करके बता सकते हैं कि हम और किस पे हम आपको वीडियो बना के दें, तो उसके बारे में मैं आपको सोल्यूशन ज़रूर बताऊँगा। तो इसको फिट करते हैं और उसके बाद देखते हैं। और इसको मैंने घर पे चलाने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ इन्वर्टर की बैटरी से मैंने इसको सप्लाई दी है। और मैं आपको इसका कनेक्शन भी बता देता हूँ कि कनेक्शन आपको किस तरीके से करना है। तो कनेक्शन के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे हमको 3 जो है वो कनेक्टर यहाँ पे मिलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ब्लैक वाला मैंने लगा रखा है, यहाँ पे ऊपर लिख भी रखा कि जी एंड यानी कि ग्राउंड, यानी कि यहाँ पे हमको जो बैटरी का जो नेगेटिव होता है माइनस वाला वो तार यहाँ पे लगाना है। ठीक है, वायर। उसके बाद आगे जो 12 वोल्ट प्लस लिख रखा है इसके अंदर हमको पॉजिटिव वाला लगाना है। ठीक है, अब यहाँ 2 तक तो हम लगा देते हैं, लेकिन होता क्या है कि एक और ये आता है, इसके बिना भी हमारा जो ये वाला है बेस ट्यूब ये चलेगा नहीं। तो ये किसका होता है, ये होता है रिमोट का। रिमोट यानी कि जब हम गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं तो उसके साथ ये ऑन हो जाए।
तो इसके लिए हमको इसको डायरेक्ट चलाने के लिए हमको करना क्या है कि दो तो हमको यहाँ पे जोड़ देने, बैटरी के माइनस का और बैटरी के प्लस का। और उसके बाद हमको करना क्या है कि एक एक्स्ट्रा वायर लेके और इस प्लस वाले के अंदर वही वायर जोड़ के और उसके बाद इसके अंदर भी वो जोड़ देना है, ठीक है। यानी कि प्लस वाला दोनों इसके अंदर जोड़ना है, ठीक है, प्लस प्लस। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक अलग वायर ले रखा है और वो एक इसके अंदर जोड़ रखा है और एक इसके अंदर जोड़ रखा है। तो इसके बाद इसके अंदर जब हम इसको सप्लाई देंगे तो उसके बाद इसके अंदर जो लाइट है वो यहाँ पे इस तरीके से आ जाती है, ठीक है। और इसके अंदर कनेक्शन, इसके अंदर बजाने के लिए हमने यहाँ पे ये देख सकते हैं ये वाली जो केबल आती है जो बूफर के अंदर लगती है, ये केबल हमने इसके अंदर लगा रखी है, ठीक है। तो आप इस तरीके से इसके कनेक्शन कर सकते हैं। हमने अपने वूफर के अंदर वायरिंग के कनेक्शन को सोल्डरिंग कर दिया है और अब हम इसके अंदर स्क्रू के मदद से अपनी बेस ट्यूब के अंदर इसको फिर से कस देने वाले हैं और उसके बाद देखेंगे कि कैसा हमारा साउंड टेस्ट है और अपना कैसा जो वूफर है वो बजता है। तो हम इसको जल्दी से स्क्रूज को हम कस देते हैं। अब करते हैं साउंड टेस्ट। Thank you so much guys.